हे वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सेट और चेंज रिंग टोन, यानी कि इस फ़ोन में रिंग टोन नोटिफिकेशन टोन सेट कैसे करें। दोस्तों इस फ़ोन में रिंग टोन को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन को खोलते ही यहाँ पर आपको साउंड रिलेटेड बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिलते हैं। साउंड मोड से आप अपने डिवाइस को रिंगिंग, वाइब्रेट या म्यूट मोड में सेट कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप चाहते हैं कि कॉल आने पर हमारे फ़ोन वाइब्रेट हो तो यहाँ वाइब्रेट वाले रिंगिंग ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। रिंग टोन, यहाँ से आप सिम 1 और सिम 2 के लिए रिंग टोन सेट कर सकते हैं और यहाँ से नोटिफिकेशन साउंड। तो सबसे पहले हम रिंग टोन सेट करना सीखेंगे। रिंग टोन पर क्लिक करते ही आपके सामने दो ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप सिम 1 और सिम 2 के लिए अलग अलग रिंग टोन सेट कर सकते हैं। तो आप जिस सिम कार्ड पर सेट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। बाय डिफ़ॉल्ट आपके फ़ोन में सैमसंग की तरफ से बहुत सारे रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप मनपसंद रिंगटोन सेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने फ़ोन के अंदर कोई भी रिंगटोन डाउनलोड करके रखे हैं तो यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक करिए। फिर यहाँ पर आपको ट्रैक, एल्बम्स, फोल्डर देखने को मिलेगा। चाहे तो आप सर्च में जाके उस म्यूज़िक का नेम फाइंड कर सकते हैं। अब हम फोल्डर में जाके कोई भी एक रिंगटोन को चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद डन कर देंगे। दोस्तों सिम कार्ड 1 में रिंगटोन सेट हो चुका है। इस तरीके से आप सिम कार्ड 2 में भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। नोटिफिकेशन साउंड सेट करने के लिए सिम 1 और सिम 2 में किसी एक को चूज़ करना है। इसके बाद आपके सामने बहुत सारे सैमसंग का नोटिफिकेशन साउंड आ जाएगा। इनमें से अपना पसंदीदा साउंड चुन के सेट कर लीजिए। वॉल्यूम सेटिंग्स में है कि आप रिंगटोन, मीडिया वॉल्यूम, नोटिफिकेशन और सिस्टम साउंड को एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में किसी एक फ़ोन नंबर के लिए अलग अलग रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। सबसे पहले कॉन्टैक्ट में जाना है। इसके बाद जिस नंबर पे आप रिंगटोन सेट करना चाहते हैं उसे ओपन करिए। इसके बाद एडिट, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन, इस पर क्लिक करना है। फिर आप इनमें से कोई भी रिंगटोन उस कॉन्टैक्ट नंबर के लिए सेट कर सकते हैं। जब आपके पास इसी नंबर से कॉल आएगा तब ये रिंगटोन बजेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन और नोटिफिकेशन साउंड सेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।